तो कुछ शॉपिंग कर ली जाए। तो मैंने शॉपिंग करी है ये हेयर एक्सटेंशन, फ्रिल हेयर एक्सटेंशन बड़े वायरल हो रहे हैं आजकल, बड़े अच्छे अच्छे हेयर स्टाइल बना रहे हैं लोग। तो मैंने कहा मैं क्यों ना बनाऊं। तो मैंने ये मीशो से मंगवाया है, ये 200 रुपये का पड़ा है मेरा। फ्लिपकार्ट पे ये 300 समथिंग का था, तो मुझे लगा जहाँ से डिस्काउंट मिले वहाँ क्यों ना ख़रीदा जाए। तो मैंने यहाँ मीशो से ख़रीदा है, कंपेयर किया मैंने काफ़ी सारी वेबसाइट पे, तो मुझे मीशो बेस्ट लगा, तो मैंने मीशो से ख़रीदा। बहुत ही प्यारा हेयर एक्सटेंशन आया है, ये 36 इंच का है, काफ़ी लंबा है और बहुत ही प्यारा हेयर स्टाइल बन के आने वाला है। तो उसकी फुल वीडियो जल्दी ही आएगी। तो ये रिव्यू है, आप देख सकते हैं। और इसकी शेड की बात करूँ तो ये नेचुरल ब्राउन शेड है, जो कि मेरे बालों के साथ प्रॉपर मैच हो रहा था। इसमें हाईलाइट वाला भी था तो, बट वो मेरे प्रॉपर पे बिल्कुल आर्टिफिशियल लगता।